पता है सजदे का सबसे ज्यादा मजा कब आता है? जब बंदा दुखी होता है। जब लोग दिल तोड़ते हैं तो फिर कोई मजा आता है सजदा करने में, फिर कोई जायका नसीब होता है रब की बारगाह में झुकने में। पता है सजदे का सबसे ज्यादा मजा कब आता है? जब बंदा दुखी होता है। जब लोग दिल तोड़ते हैं तो फिर कोई मजा आता है सजदा करने में, फिर कोई जायका नसीब होता है रब की बारगाह में झुकने में। पता है सजदे का सबसे ज्यादा मजा कब आता है? जब बंदा दुखी होता है। जब लोग दिल तोड़ते हैं तो फिर कोई मजा आता है सजदा करने में, फिर कोई जायका नसीब होता है रब की बारगाह में झुकने में।